सायली की ऐसी हालत देख झटका लगा है रेणुका को। सचिन को समझाने की कोशिश करता हुआ नजर आएगा दिलीप और उसकी आई। हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उड़ने की आशा सीरियल के आज रात के एपिसोड में आप सबको देखने को मिलने वाला है कि सायली बहुत ज़्यादा परेशान है और उसने परेश बाबा से इस बारे में बात कर ली है कि जूही के साथ ऐसा ऐसा हो रहा है और सचिन बिल्कुल भी बात सुनने को मानने को तैयार नहीं है। जूही की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है। अब आई भी परेशान है और बाड़ू का भी दिमाग बिल्कुल काम नहीं कर रहा है और मुझे समझ नहीं आ रहा है काका मैं क्या करूं, कैसे सचिन को समझाऊं, क्योंकि वो मुझसे बात ही नहीं कर रहा है और मेरी कोई बात सुन ही नहीं रहा है। परेश कह देते हैं कि तू चिंता मत कर, तू जूही का ध्यान रख, मैं उसको समझाने की कोशिश करता हूँ। और किचन में काम कर रही होती है सायली। मॉर्निंग में नाश्ता उसने बना लिया है और वो लंच वगैरह बना रही है। तो रेणुका आती है और कहती है सायली तेरा दिमाग ख़राब हो गया है क्या? तू क्या कर रही है? मतलब कि नाश्ते के टाइम पे तू खाना बना रही है, कहाँ कहाँ ध्यान कहाँ है तेरा? तू क्या कर रही है? तो रोशनी भी पीछे से ये सब खड़े होकर देख रही है और सायली कहती है नहीं नहीं काकू, मैंने नाश्ता बना लिया है और अब मैं ना ये खाना बना रही हूँ। मैं कुछ सोचने लगी थी ना, बस इसीलिए मैं ध्यान नहीं दे पाई। और वो क्या है ना, आज जूही को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज मिलने वाला है। ये सुनते ही रेणुका एकदम चौंक जाती है और कहती है क्या? सायली मन ही मन सोचने लगती है कि भगवान ये मैंने क्या बोल दिया, काकू को जूही के बारे में नहीं बताना था। तो वो किसी तरीके से बात को रफा दफा करेगी ताकि इस बात का पता रेणुका को ना चल जाए, नहीं तो वो इस बात का भी फ़ायदा उठाएगी, सचिन और सायली के बीच में दूरियां बढ़ाने की कोशिश करेगी। तो सचिन नाश्ता वगैरह करके वहाँ से निकल जाने वाला है और रास्ते में उसे दिलीप और उसकी आई मिलने वाले हैं। वो उससे बात करेंगे और आई यहाँ पर समझाएगी कि जमाई बाबू आप एक बार सोच कर देखो, समझ कर देखो। मुझे ऐसा लग रहा है कि जूही उस लड़के को नहीं भूली है। हमें अगर उसको ठीक करना है तो एक बार हम इस बारे में सोच सकते हैं। एक बार आप उस लड़के से मिलकर देखो, शायद आपको कुछ ठीक लगे। और वो वहाँ से रो धो के चली जाती है। उसके बाद दिलीप कहने लगता है कि जीजू आप सच में एक बार इस बारे में सोचो और हमें जूही की शादी करवानी है। तो सचिन बोलता है तू एड़ा है क्या? तुझे पता नहीं है मैं जूही के लिए एक से एक रिश्ता ढूंढ रहा हूँ, बहुत अच्छा लड़का मैं इसको ढूंढूंगा और उसकी शादी करवाऊंगा। तो दिलीप यहाँ पर कहता है कि जीजू अगर शादी करवाना ही लास्ट डिसीजन है तो उस अरुण से ही क्यों नहीं करवा देते हैं शादी? इसमें क्या होगा कि हमारी जूही भी खुश रहेगी और हमें कभी कोई परेशानी भी नहीं होगी। तो सचिन को ये बात सुनकर शौक सा लगता है और दूसरी तरफ सायली भी सेम टू सेम यही बात समझा रही है, लेकिन सचिन सुनने का नाम नहीं ले रहा है। और वो हॉस्पिटल में पहुंचेगा तो वहां पर उसे देखने को मिलेगा सायली को कि सचिन ने किसी की मदद की है, लड़की की जान बचाई है, छोटी और उसके माता पिता धन्यवाद कर रहे हैं सचिन का। और ये सब देखकर सायली और उसके परिवार को अच्छा तो लगता है, लेकिन सचिन के बारे में फिर सायली वही सोचने लगती है कि ये दुनिया की मदद करता है, लेकिन जो मैं बात इसे समझाने की कोशिश कर रही हूँ ये वो बात नहीं समझ रहा है। दूसरी तरफ सक्कू मौसी लेकर आने वाली है एक बाबा जी पंडित को, जो कि तेजस की जो आवाज़ वगैरह सबको ऐसा लग रहा है कि चली गई है, वो उसको वापस लाई गई और उसके मुंह से वो पट्टी वट्टी हटाएगा। तो वो बाबा जी घर पर आ जाते हैं और इनको पूछती है सक्कू ये क्या है, कौन है, तो किसे लेकर आई है? कि ये ना हमारे तेजस की बदकिस्मती को भी हटाएंगे और इसके मुंह पे से पट्टी भी हटाएंगे। तो वो अपना कुछ बैंड बाजा जादू टोना सा कुछ करते हैं, तेजस की मुंह की पट्टी वट्टी हटाएंगे। यहाँ पर सचिन बहुत सारी बातें बीच बीच में बोलेगा, रेणुका उसे चुप कराती रहेगी और एंड में जाकर तेजस के मुंह से वो पट्टी वट्टी हट जाएगी। वो बोलने लगेगा और शोर मचाएगा, आई मेरी आवाज़ वापस आ गई, आई मेरी आवाज़ वापस आ गई। रेणुका को ऐसा लगेगा कि शायद चमत्कार हो चुका है और वो बहुत ज़्यादा खुश होगी। इसके बाद रोशनी जाना चाहती है शोरूम में मदद करने के लिए, लेकिन रेणुका उसे मना कर देती है। वो कहती है मैं इतनी बड़ी बिजनेस वूमन हूँ, मैं आसानी से मैनेज कर सकती हूँ सब कुछ। तो रेणुका भड़क पड़ती है, कहती है अगर तू इतनी बड़ी बिजनेस वूमन होती तो क्या अपना पार्लर बेचती और उसी पार्लर में तू क्या काम करती? आई बड़ी बिजनेस वूमन बनने वाली।